वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं दावत दूंगा नुमान अहमद वल्द ज़हूर अल हक। नुमान बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं। शाबाश। टॉप रो है, दूसरा टेस्ट है। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप मुझे बता दें कंट्रोल एक्स से क्या होता है। कंट्रोल एक्स नहीं, और कोई नहीं, सिर्फ नुमान। अच्छा, कंट्रोल एस से क्या होता है। कंट्रोल एस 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 कंट्रोल एस सेव की कमांड है यार। कंट्रोल एक्स कट की कमांड है, इजी कमांड है। हाँ जी ठीक है, आपका फिलहाल तो टाइपिंग के टेस्ट है, अभी आप टाइपिंग पे चले गए। शाबाश। हाँ लॉन्ग एक ही दफा। चलिए जी देखें नुमान हमें क्या स्कोर देता है। शाबाश। जो आपने आज दी पहले दिया होता था याद नहीं यार वहाँ बैठ के याद कर रहे हैं, थोड़ी सी तो चीजें कुछ चीजें तो पहले से याद होती हैं भाई अपनी बात आप बता रहे ना ये वाला पूछना है आज बता दें फिर याद कर लेंगे क्यों आए तैयारी तो काफी ले लेंगे जल्दी घर जाना है हम क्यों खैर है। काम है चलो ठीक है, फिर आप चले जाओ। टेस्ट भी आप अगली दफे दे देना, आप आगे ही सोमवार को चलेंगे। सोमवार को दे देना। आपको कौन सा टॉप है? ठीक है, ध्यान उधर रखो, उधर कैमरे देखना भी इसके अंदर से ही है, बाहर से नहीं देखना। इसके बाद आपकी बड़ी तैयारी अबू बकर रेडी हो जाओ फिर। अभी इसके बाद आपने टेस्ट देना। ठीक है, यहाँ बैठ जाएंगे, तैयारी करेंगे। नंबर मुझे बताइए। हेलो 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 नहीं वो दूसरी तरफ चले जाओ आगे। अच्छा जाना तो बात है मैं जाना ये ले बेटा, तो मैं आया किधर आ जाओगे ना फटाफट। मुझे नंबर बता दें यार। नंबर लिखा बोला स्कोर आ गया है। नहीं दूर से यार, दूर से करीब क्यों हो रही है। यहाँ से ही नजर आ रहा है सिर्फ 310 37 स्कोर है। मिस्टेक्स हैं जी 24 टाइम स्पेंड हुआ है। एक मिनट इसका फिर अभी स्कोर हमारा बन गया है 30 से ऊपर 40 से कम 15 नंबर 25 में से कम। चलिए जी 15 नंबर हासिल किए हैं नुमान अहमद ने। नुमान अहमद के पिछली दफ़ा 20 नंबर थे, उससे पिछली दफ़ा भी 20 नंबर थे, तो इस दफ़ा नंबर कम हो गए आप। चले खैर कोई बात नहीं, ठीक है जी, थैंक यू।